नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का पोस्टर स्टडी के यूट्यूब चैनल में। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे टेस्ट, जिसको हम टाइपिंग टेस्ट भी बोलते हैं। और बहुत लोग दोस्तों इस टाइपिंग टेस्ट में फेल हो रहे हैं। और जो हमारा पहला एग्जाम होता है फर्स्ट, जिसपे हमारी मेरिट बनती है, उसमें अच्छे नंबर है उनके, ऑलमोस्ट 100% उनका सिलेक्शन डन भी होता है वहाँ पे, फिर भी दोस्तों वो टाइपिंग टेस्ट में फेल हो रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या वो गलती कर रहे हैं, और जो आप में से ऐसे हैं जिन्होंने अब देना है टेस्ट को, तो वो ये गलती ना करे। इसलिए ये वीडियो उन्हीं के लिए। तो सबसे पहले दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं इस सेशन को। तो जो हमारे चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट कर रहा है वो चैनल को सब्सक्राइब करे, साथ में बेल आइकन को प्रेस करे, ताकि ऐसी महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। जब दोस्तों वहां पे आप जाएंगे, सबसे पहले आपके पास इस तरह से दोस्तों टेस्ट देने के लिए आपके पास इस तरह से स्क्रीन में दोस्तों आपके पास आएगा। ठीक है, तो आपने क्या करना है, सबसे पहले वेरी केयरफुली आपने अपना रोल नंबर वहां पे डाल देना है। ठीक है, एग्जांपल के लिए हम यहाँ पे रोल नंबर डालेंगे, और उसके बाद दोस्तों आपने यहाँ पे अपना नाम डालना है, जो आपका नाम है वेरी केयरफुली आपने ये डालना है। ठीक है, तो हम यहाँ पे नाम डालेंगे अपना, और उसके बाद आपने कम्युनिटी यानी जो आपकी कैटेगरी है उसको आपने यहाँ पे फिल कर देना है। तो ये सब चीजें हम जैसे ही कर लेते हैं, उसके बाद आपने बॉटम पे आना है। जितनी भी इंस्ट्रक्शन है ये हमने ऑलरेडी एक वीडियो में आप लोग को बता दिया है। ठीक है, तो जैसे आप नीचे इसको स्लाइड डाउन करेंगे नीचे की तरफ, तो यहाँ पे आपको चेक मार्क आएगा एक। ठीक है, तो चेक मार्क पे आपने क्लिक कर देना है नीचे बॉटम में आके। ठीक है, तो यहाँ पे बताया गया है सर्टिफाइड दैट आई हैव रीड ऑल अबव इंस्ट्रक्शन। जो भी ऊपर दी गई ये 12 इंस्ट्रक्शन है वो हमने पढ़ ली है। और नीचे दोस्तों जैसे आप इस पे टिक करते हैं तो स्टार्ट टेस्ट पे आपने क्लिक कर देना है। ठीक है, तो हम इस पे क्लिक करेंगे, सेम ऐसा ही आपके पास वहां पे हो जाएगा। तो जैसे हम स्टार्ट बटन पे क्लिक करते हैं, जो आपकी टाइमिंग रहेगी दोस्तों वो एकदम स्टार्ट होने लगेगी। ठीक है, तो टाइमिंग जो भी रहे, जो भी है हमारी 15 मिनट की टाइमिंग है, वो दोस्तों स्टार्ट हो जाएगी जैसे आप स्टार्ट बटन को क्लिक करेंगे। ठीक है, तो ये सब चीजें आप लोगों के पास आ जाती है, फिर भी लोग क्या गलती करते हैं वो हम यहाँ पे आपको बताने वाले हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे विजन एंड तो ये सब चीजें जैसे ही दोस्तों यहाँ पे लिखी हमने विजन एंड मिशन ऑफ इंडिया पोस्ट। ठीक है, उसके बाद लास्ट में दोस्तों डॉट दिया गया है। डॉट के बाद आपने स्पेस पहले ही दे देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपने आना है नेक्स्ट सेंटेंस पे। ठीक है, तो ये दोस्तों गलती कर रहे हैं। क्या करते हैं कि जैसे ये सब चीजें लिखते हैं लास्ट में डॉट देते हैं, उसके बाद स्पेस नहीं देते हैं और डायरेक्टली नेक्स्ट सेंटेंस पे जाते हैं। तो आपका जितना भी आप लिखते हैं पैराग्राफ वो गलत हो जाता है। तो ऐसा नहीं करना है, आपने डॉट डॉट देना है। डॉट के बाद ये डॉट हो सकता है या फिर क्वेश्चन मार्क, उसका जो भी सिंबल हो लास्ट का वो आपने देना है। उसके बाद स्पेस देना है, उसके बाद नेक्स्ट सेंटेंस पे क्लिक करना है। ठीक है, देखिए यहाँ पे मेरे पास नेक्स्ट सेंटेंस आया, तो मैं हमें यहाँ इसको लिखने वाला हूँ। आप चाहो तो इसको आराम से भी लिख सकते हैं, कोई जरूरी नहीं है, बहुत टाइम होता है आपके पास वहां पे। तो ये यहाँ देखिए दोस्तों, चॉइस के बाद डॉट है, तो मैं यहाँ पे डॉट लगाऊंगा, और उसके बाद जैसे मैंने डॉट लगाया उसके बाद नेक्स्ट सेंटेंस मेरे पास यहाँ पे आ गया था। लेकिन मैं क्या करूंगा, सबसे पहले यहाँ पे स्पेस दूंगा, उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस पे मैं क्लिक करूंगा। ठीक है,
अब देखिए यहाँ पे मैंने नेक्स्ट सेंटेंस पे क्लिक किया, फिर मेरे पास ये सब चीजें आई। जैसे ही मेरे पास ये सब चीजें मैं लिख लूंगा, लास्ट में मेरे पास कंट्री है, कंट्री के बाद डॉट दूंगा, डॉट के बाद मैं स्पेस बटन दबाऊंगा और वहां पे फिर मेरे पास आएगा नेक्स्ट सेंटेंस। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों इस सेशन को आप देखेंगे और ये गलती आप लोग नहीं करेंगे जो अब देंगे इस टेस्ट को। काफी लोगों ने गोल्डन अपॉर्चुनिटी इस बार खोई है, तो मैं नहीं चाहता हूं जो कि इस बार देने वाले हैं इसके बाद देंगे वो भी सेम ऐसी गलती करें और अपने जो गोल्डन चांस है उसको मिस करें। तो बस यही था हमारा इस सेशन में। और दोस्तों हमारा जो नया बैच है 10 अक्टूबर को स्टार्ट होने वाला है, ये स्पेशली पोस्टमैन, मेल गार्ड, पोस्टल असिस्टेंट, सॉर्टिंग असिस्टेंट और एमटीएस के लिए रहने वाला है। तो अगर आप में से कोई चाहता है और अभी से तैयारी अच्छी बनाना चाहता है वो हमारे साथ जुड़ सकता है। हमारा नंबर है 8580872431, डिस्क्रिप्शन पे भी आपको मिल जाएगा। और अगर आप टेस्ट की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, इसका सॉफ्टवेयर का लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर देंगे, वहां से दोस्तों आप इसको इंस्टॉल करिए और जो आपका पीसी है या फिर लैपटॉप है वहां पे इसको इंस्टॉल करिए और प्रैक्टिस करते रहिए। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे बस ध्यान आपने यही देना है, जो लास्ट में जो आपके पास क्वेश्चन मार्क हो सकता है, डॉट हो सकता है या फिर कुछ भी हो सकता है, तो आपने उसको लगाना है और उसके बाद आपने स्पेस बटन दबाना है और उसके बाद आपने नेक्स्ट सेंटेंस पे जाना है। और जब आप सब चीज़ें लिख देते हैं, जैसे कि हमारे पास यहाँ पे 600 कीज होती है पोस्टमैन में और 800 कीज होती है पीएसए में, तो जब आप ये सब चीज़ें लिख लेते हैं तो लास्ट में आपके पास रिव्यू करने के लिए आता है। तो रिव्यू करके आपके पास पूरे सेंटेंस जितने जो है वो सब ऊपर आपको दिखेगा और जो आपने लिखा है वो आप नीचे देख सकते हैं। और वहाँ पे भी आप चाहते हैं मैंने इसको करेक्ट करना, फिर भी आप कर सकते हैं, लेकिन पहले से ही कोई गलती नहीं करनी है क्योंकि हमारे पास बहुत टाइम होता है, 15 मिनट बहुत होते हैं। अच्छे से देखिए क्या क्या मैंने आपको बताया और यही चीज़ें आपने वहाँ पे इम्प्लीमेंट करनी है और टेस्ट में दोस्तों अच्छे से मार्क्स आपने प्रोवाइड करने हैं अपने लिए। और काफ़ी लोग फेल होते हैं, फिर उनका रिकमेंडेशन आता है हमारे पास कि सर ये हो गया है हमारे पास और हमारे मार्क्स बहुत अच्छे थे, तो क्या करें सर, ऐसा हो गया, हमारी तो किस्मत ही खराब है, ऐसे बोलते हैं। तो मैं आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से ये बताऊंगा कि ऐसा नहीं करना आपने। इस तरीके से अगर आप देंगे तो चांस ही नहीं है कि आपको कोई भी कुछ आपके मार्क्स रुके। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ इस सेशन को आपने देखा होगा और जो गलती आप पहले से कर रहे हैं वो गलती आप नहीं करना है। तो थैंक फॉर वॉचिंग, मिलते हैं दोस्तों बहुत जल्द अगली वीडियो।